दोस्तों काली बिल्ली ने यहाँ पे पैसा ढूंढने का काम शुरू कर दिया था क्योंकि उसके मालकिन ने उसको बोला कि डायमंड का रिंग चाहिए। इसलिए वो पर्दे के पीछे छुपा पैसा ढूंढ लिया और मालकिन को लाके वो पैसा वहाँ से निकाल दिया। उसके बाद उसने एक फ्लावर पॉट को गिरा दिया और उससे भी बहुत सारा पैसा निकलवा दिया। उसके बाद टिश्यू पेपर से भी बहुत सारा पैसा निकला। उसके बाद जब मालिक आया और देख के एकदम से शॉक है।